पिछले वीलॉग में आपने देखा था कि कैसे स्टीम बॉयलर लगाने के लिए गड्ढे हो चुके हैं। आज नया स्टीम बॉयलर आ चुका है। क्योंकि बॉयलर का वज़न ज़्यादा था, इसीलिए क्रेन को बुलाकर हम लग जाते हैं उसकी सही जगह पर फिट करने के लिए। बॉयलर को लोडिंग वाहन से उतारने के बाद उसे सही सलामत नीचे रखते हैं और चेक करते हैं कि कहीं उसमें कोई तोड़ फोड़ तो नहीं है। फिर आखिरकार क्रेन की मदद से हम बॉयलर को उसकी जगह पर रख देते हैं जहां हमने कल इसके लिए गड्ढा खोदा था, और आखिर में बॉयलर अपनी सही जगह पर लग चुका है। दोस्तों, बॉयलर का पहला ट्रायल देखने के लिए पार्ट 3 को देखना ना भूलें और फॉलो करें कामयाबी।